गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। अब हम इंग्लिश का वर्क स्टार्ट करेंगे। इंग्लिश में आज हम रीडिंग करेंगे साउंड ऑफ आई। पेज नंबर है हमारा 6। आपको पहले भी रीडिंग करवा दी गई है तो आपको आती भी होगी, ठीक है। अब हम फिर कर रहे हैं साउंड ऑफ आई। PIT पिट, BIN बिन, SIX 6, LID लीड, PIN पिन, TIN टिन, ZIP जिप, HILL हिल। ये साउंड दी हुई हैं। अब इनके वर्ड हैं हमारे पास, हम रीड करेंगे। BID बिड, HID हिड, KID किड, LID लिड, MID मिड। DIP डिप, HIP हिप, LIP लिप, SIP सिप, TIP टिप। BIN बिन, FIN फिन, PIN पिन, TIN टिन, WIN विन। BILL बिल, FILL फिल, HILL हिल, PILL पिल, WILL विल। KICK किक, LICK लीक, PICK पिक, SICK सिक, TICK टिक। आप भी बेटा रीडिंग करेंगे पेज नंबर 6 साउंड ऑफ आई। ओके बेटा, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।